सो हेलो कैप्टन सवाम मैन, आज के शो में स्वागत है। और जितने भी नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड फैंस हैं जो सोच रहे हैं कि लेट हो गया है, आप लोग जानते नहीं होंगे शायद, बस कोलकाता में एक बहुत जोर से स्टॉर्म आया है। सो एज अ रिजल्ट आप समझ सकते हो इंटरनेट कनेक्शन, लोड शेडिंग, बहुत सारी चीज़ें होती रहती है। सो एज अ रिजल्ट थोड़ा सा लेट हो गया है, बट अगेन मेरा तो कमिटमेंट ही है आपके लिए कि मैं हर रोज़ आऊँगा। सो बहुत सारे प्रॉब्लम्स को झेल के आई हैव फाइनली कम जस्ट टू शो द वीडियो। एक समय तो लग रहा था आज हो नहीं पाएगा, बट अगेन I tried my best, so I've come. So before starting the video, guys, please हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो and please become a member of our channel so that you don't miss a single podcast and single Indian transfer news. And also you can become a member and get a lot of benefits. जो join button click करने के बाद आप लोगों को पता ही चल जाएगा। एक मैं बोल देता हूँ कि आप हमारे शो में आ सकते हो। So I won't waste any time और आज का शो मैं स्टार्ट कर देता हूँ। पहले बहुत सारे फैन कमेंट्स आ गए हैं। आई विल जस्ट टेक मार्क सिंह, हाई हाई मार्क। Mark Singh, no problem, not a problem. Rideep Sharma Singh, hello, hello Rideep. We are starting right now, not a problem. हम cancel नहीं कर रहे, एक type पे नौबत आ गई थी, but again, not a problem. So guys, आज का video का topic है, it's very clear, North East United में जो 5 signings, उनको right now totally transform कर सकती है from a club who is now in the relegation zone to straight into the top 6, या top 6 अगर ना भी हो, तो mid-table से bottom mid-table तक वो आ सकते हैं, the bottom mid-table place, जो नेक्स्ट सीजन उनका रियलिस्टिक टारगेट होना चाहिए, या इवन सिक्स पोजीशन में उनको मिल सकता है, क्योंकि ओडिशा एफसी ने लास्ट सीजन दिखा दिया विदाउट इवन अ गुड स्क्वाड, बट एक स्ट्रेटेजी के साथ यू कैन बिकम वन ऑफ द बेस्ट क्लब्स। सो राइट नाउ मैं एक के बाद एक नाम से आऊंगा, स्ट्रेट कमिंग फ्रॉम द फर्स्ट पोजीशन टू द फिफ्थ पोजीशन, जिस पोजीशन में मुझे जो प्लेयर अच्छा लगता है जो नॉर्थ ईस्ट को ट्रांसफॉर्म कर पाएंगे, यही होगा आज का टॉपिक। सो द बैनर इज हियर राइट नाउ, द बैनर इज 5 ट्रांसफर साइनिंग्स that can transform North East United. The first name is none other than Slavko Damjanovic, jiska naam main baar baar bol raha tha. Mohun Bagan ka experience player, Chennai mein bhi khel chuka hai, ISL mein tons of experience hai, ek leadership role bhi dega in a young North East United team. That man is Slavko Damjanovic, aur sabko pata rehna chahiye Slavko Damjanovic ka contract is 31 ke May ko khatam ho jayega. So 1st June se wo ek free agent honge. So Slavko Damjanovic should be the first name in the list of North East United. बहुत सारे टीम्स कम्पीट कर रहे हैं, बट अगेन ईस्ट बंगाल के अलावा किसी और टीम को देख के सीरियस नहीं लग रहा। सो विद मंदर तमाने, विद अ न्यू कोच जुआन पेड्रो, सो बिनाली, देयर इज अ हाई चांस दैट दे विल नीड अ इंडियन सेंटर बैक एंड अ फॉरेन सेंटर बैक। सो फॉरेन सेंटर बैक का प्रॉब्लम स्लावको दामियानोविच खत्म कर सकते हैं। सो ही इज माई पर्सनल चॉइस फॉर द फर्स्ट पोजिशन सेंटर बैक में, सॉलिडिटी, नो नॉनसेंस डिफेंडर, जुआन पेड्रो बिनाली का जो टैक्टिक्स है उसमें बहुत अच्छे से सूट करेंगे, पर्सन who doesn't give and makes much errors in the football field as well. So Slavko Damjanovic should be the first choice. Ab aate hai second mein, wo hai Alvaro Vasquez. Hum sab logon ko pata hai ki Alvaro Vasquez FC Goa chhodne wale hai. So Alvaro Vasquez is the guy that North East go. Wilmer Jordan hai. Wilmer Jordan ka bahut acha performance tha in the Super Cup. But har ek team ko pata hai ki agar aapne team mein aap stability chahte ho, success chahte ho, do acche strikers zaruri hai. And Alvaro Vasquez can play that role brilliantly. Alvaro Vasquez ek box striker nahi hai. He is that type of a striker jo deep lying forward bhi khel sakte hai, who can provide the passes to someone like a Wilmer Jordan to score the goals. Main ek naam agar aap logo ko bolu, that one name will be no other than Adrian Luna. Adrian Luna, Jorge Pereira Diaz ke saath jo Alvaro Vasquez ka partnership tha, wo itna acha kyu chala? Itna acha chalne ka one of the main reasons yahi tha कि उनके जो टीम थे, उनके जो टीम में से उनका जो एबिलिटी था टू फाइंड द पासेस, वो जो हाफ स्पेसेस होते हैं वहां पे उनको पोजीशन करना, उनका जो अटैकिंग मिडफील्डर्स है उनके साथ लिंकअप बनाना और पासेस प्ले करना, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द टीम। और वो एल्वारो वास्केस कर सकते हैं, जो नॉर्थ ईस्ट को जरूरत पड़ेगी, क्योंकि विल्मर जॉर्डन एक ऐसे स्ट्राइकर है हु इज टिपिकली अ बॉक्स स्ट्राइकर, जिनको सप्लाई की जरूरत पड़ेगी, एंड एल्वारो वास्केस कैन प्रोवाइड दैट सप्लाई। जो भी लोग कमेंट कर रहे हैं, आई विल टेक योर कमेंट अ बिट लेटर, मैं पहले अपना शो कंप्लीट कर लूं, दैट इज द 5 नेम्स, उसके बाद आई विल टेक द कमेंट्स, सो नॉट अ प्रॉब्लम। सो राइट नाउ अगेन कमिंग बैक टू द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द शो एज वेल, वो है कौन हो सकते हैं द नेक्स्ट नाम। So next will be Mehtab Singh. Mehtab Singh, जिसका contract finish हो जाने वाला है. So Mehtab Singh can be your third name, a center back, an Indian center back, जो out of contract होने वाला है, plays for Mumbai City FC, has tons of experience at the highest level in Indian football, and he knows how to get good results from the players as well. और Mehtab Singh के बारे में मैं और एक चीज बोलना चाहूंगा, मैं पहले ही बोला था नॉर्थ ईस्ट को एक इंडियन सेंटर बैक लगेगा, एक फॉरेन के लिए मैंने स्लावको दामियानोविच बोला था, मेहताब सिंह कैन बी दैट मैन। ईस्ट बंगाल इंटरेस्टेड है, ओडिशा इंटरेस्टेड है, बट मुझे लगता है नॉर्थ ईस्ट शुड बी अ वेरी गुड वायबल ऑप्शन
क्योंकि बहुत यंग है मेहताब सिंह, उनको गेम टाइम की जरूरत है और गेम टाइम उन्हें मेहताब सिंह बहुत ज्यादा मिल सकता है इन नॉर्थ ईस्ट, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट को सेंटर बैक पोजीशन में पिछले कुछ सालों से प्रॉब्लम है। सो जस्ट थिंक कि सबको दामियानोविच और मेहताब सिंह का अगर पेयर होता है, व्हाट अ गुड सेंटर बैक पेयरिंग विल बी। प्लस मेहताब सिंह का पासिंग रेंज भी बहुत अच्छा है, स्लाफको का डिफेंसिव गेम जितना अच्छा है, मेहताब सिंह का पासिंग फुटबॉल भी उतना ही अच्छा है, एंड दैट्स वाई द रीजन मेहताब सिंह इतना फेवरेट था फॉर समवन लाइक देश बकिंगहम, जो एक बॉल प्लेइंग सेंटर बैक को पसंद करते हैं, एंड एक्चुअली दैट रोल कैन बी प्लेड बाई नन अदर देन मेहताब सिंह हिमसेल्फ। सो राइट नाउ ये मेरा थर्ड चॉइस था नाम का। सो आप आते हैं फोर्थ चॉइस में, द लेफ्ट बैक पोजीशन, वो है साहिल पनवर। साहिल पनवर कैन बी दैट मैन, उनका कॉन्ट्रैक्ट फिनिश हो रहा है, ओडिशा एफसी के प्लेयर है वो, उनका कॉन्ट्रैक्ट फिनिश हो रहा है इन द 31st में। अगर कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन उनको नहीं मिलता, जिसका न्यूज अभी तक मेरे पास है नहीं, साहिल पनवर शुड बी द फोर्थ गाय दैट नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी शुड बी टारगेटिंग। क्यों टारगेट करना चाहिए, और एक नाम मैं बोलूंगा फ्रॉम ओडिशा एफसी एज वेल, जिसका कॉन्ट्रैक्ट फिनिश होने वाला है और अभी तक कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन का टॉक्स चल रहे हैं बट डन नहीं हुआ है, वो है आइजैक वैंसाल मावा। जितने भी लोग कमेंट कर रहे हैं, आई विल टेक योर कमेंट आफ्टर आई फिनिश द फाइव नेम्स, सो जस्ट वेट फॉर अ फ्यू मिनट्स। सो साहिल पनवर और आइजैक वैंसाल मावा, ये दो नाम बोलूंगा। पहले आता हूं साहिल पनवर के। साहिल पनवर एक लेफ्ट बैक पोजीशन में स्टेबिलिटी देख सकते हैं। देखो लेफ्ट बैक पोजीशन में कुछ फ्री प्लेयर्स है, नारायण दास फ्री प्लेयर है, साहिल पनवर है, हीरा मुंडल है टीम में, बट अगेन साहिल पनवर एक फ्लेक्सिबिलिटी दे सकता है। देखो और आज के जो मॉडर्न कोचेस होते हैं वो पसंद करते हैं अटैकिंग फुलबैक्स, जो फुलबैक्स उनको बैलेंस विथ और स्टेबिलिटी प्रोवाइड कर सके। साहिल पनवर इज एग्जैक्टली दैट गाय। नारायण दास इज वेरी गुड इन अटैक, पिछले कुछ सालों से परफॉर्मेंस अच्छा नहीं गया, बट ही इज, बट अगेन हीरा मुंडल इज वेरी गुड डिफेंसिवली, सो कोई भी ही इज नॉट अ बैलेंस्ड प्लेयर। बैलेंस प्लेयर चाहिए तो साहिल पनवर यंग है, जो नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड का हर पहला फॉर्मूला जो होता है, दे ऑलवेज ट्राई टू टेक यंग प्लेयर्स। साहिल पनवर इज दैट मैन, प्ले हिम देयर, मेक हिम योर गाय, मोल्ड भी कर सकते हो नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड, उनको चार या पांच साल के कॉन्ट्रैक्ट में रख के बड़ा प्लेयर होने के बाद दे कैन सेल हिम, रीसेल वैल्यू भी है, दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द टीम एज वेल। सो अब आते हैं टू द फिफ्थ चॉइस एंड द फाइनल चॉइस इन दैट रिगार्ड, वो है ईशान पंडिता या विक्रम प्रताप सिंह। मैं दो नाम इसमें रखा है, क्यों दो नाम रखा है, सेम विद द आइजैक वैंसाल मावा केस। देखो आइजैक और साहिल को दोनों को एक साथ नहीं ले सकते, एनी वन को मिल सकता है, साहिल शुड बी द प्रायोरिटी। यहाँ पे भी ईशान पंडिता विक्रम प्रताप सिंह है। देखो ईशान पंडिता बेस्ट चॉइस है, बट अगेन ईशान पंडिता का एक बड़ा प्रॉब्लम है, वो है ईशान पंडिता को मोहन बगान चाह रही है एंड दे विल प्ले अ क्रेजी अमाउंट ऑफ मनी। सो अगर ईशान पंडिता खुद आना चाहता है अलग बात है, क्योंकि ईशान पंडिता को यहाँ पे गेम टाइम मिलेगा, बट अगर ईशान पंडिता नहीं भी मिलते, विक्रम प्रताप सिंह शुड बी योर नेम। मुंबई सिटी एफसी शायद कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन पे भी कर दे, बट अगेन अगर नहीं करती, नॉर्थ ईस्ट शुड गो एंड जंप ऑन दैट प्लेयर। विक्रम प्रताप इज अ सुप्रीमली टैलेंटेड प्लेयर, जिनको गेम टाइम इतना ज्यादा मिल नहीं रहा, क्योंकि आप जानते हो ग्रेग स्टुअर्ट, जॉर्जे पेराडियास, लालविन ज्वाला, छांगता, बिपिन सिंह जिस टीम में है वहां पे विक्रम प्रताप को एक बेंच से ही आना पड़ेगा, स्टार्टिंग पोजिशन मिलना टफ है। बट अगेन फॉर अ टीम विच हैज विल्मर जॉर्डन है जिस टीम में, और जिस टीम में दे हैव अ वेरी इंटरेस्टिंग प्लेयर, अगर वो एल्वारो वेस्केस को ले पाते हैं बहुत अच्छी बात है, अगर एल्वारो वेस्केस को नहीं भी ले पाते, विक्रम प्रताप या ईशान पंडिता वो रोल प्ले कर सकते हैं। आप लोग जानते हो ईशान पंडिता विक्रम प्रताप दोनों का ही जो ओवरऑल गेम है, पासिंग बोलो, बॉल होल्डिंग बोलो, एबिलिटी टू मेक द विंगर्स एक्टिव इन द गेम बाय पासिंग टू देम, उनको इनर कट करने में जो मदद करने वाला टैक्टिक्स है, वो सब ईशान पंडिता और विक्रम प्रताप सिंह दोनों ही कर सकते हैं। सो दैट शुड बी द पॉलिसी, ईशान पंडिता मिलना टफ है, मैं जानता हूं, एंड दैट्स व्हाई आई हैव स्किप द सेकंड नेम, वो है विक्रम प्रताप सिंह, दैट्स द नेम। अब आते हैं कुछ ऑफ बीट चॉइसेस में, कुछ एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा चॉइसेस, मैं इसका कलम भी अपडेट कर देता हूं, एक्स्ट्रा ऑप्शंस फॉर देम, जो मुझे लगता है मैंने टॉप फाइव के लिस्ट में नहीं रखा, बट अगेन अगर मिलते हैं वुड हेल्प देम। फॉर एग्जाम्पल नॉर्थ ईस्ट में एक बड़ा प्रॉब्लम जो था कुछ पहले दिनों से, वो है गोलकीपर पोजीशन में, टैलेंटेड गोलकीपर्स थे बट एक्सपीरियंस ज्यादा नहीं था। सो एक फ्री प्लेयर मार्केट में है, वो है सुब्रत पॉल, उनको आप गोलकीपिंग कोच के हिसाब से ही ले आओ या सेकेंड या थर्ड गोलकीपर के हिसाब से ही ले आओ, ही कैन प्रोवाइड दैट स्टेबिलिटी टू नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड, ड्रेसिंग रूम शांत रख सकते हैं, कैन प्ले दैट एड्रियन और जेम्स मिलनर वाला रोल जो लिवरपूल ने प्ले करते हैं, गेट हिम सम फॉर सम एक्सपीरियंस, दैट कैन हेल्प देम इन अ वेरी वेरी गुड मैनर। बहुत सारे नाम है, और एक नाम मैं बोलना चाहूंगा जो मैंने लिस्ट में नहीं रखा बिकॉज अ लॉट ऑफ टीम वांट्स हिम, वो है एडू बेदिया। अगर एडू बेदिया को ला पाते हैं मिडफील्ड में, आप एक स्टेबिलिटी दे पाओगे नॉर्थ ईस्ट को। बहुत सालों से फेडरिको गलेगो जब थे, फेडरिको गलेगो यूज्ड टू प्ले द अटैकिंग मिडफील्ड पोजीशन या सेंट्रल मिडफील्ड हाइब्रिड रोल, वो एडू बेदिया प्ले कर सकते हैं, ही इज दैट गुड अ प्लेयर। सो एडू बेदिया शुड वन ऑफ द टारगेट्स दैट दे शुड टेक। देखो हमने देखा है पिछले साल देयर वाज सम वेरी गुड परफॉर्मेंस फ्रॉम एडू बेदिया फॉर
एफसी गोवा, इवन ही वाज ओल्ड बट स्टिल ही वाज परफॉर्मिंग वेरी गुड। अगर आप टीम में कुछ ऐसे प्लेयर्स लेना चाहते हो जो बैकअप्स में आपको मदद कर सकता है, वैसे कुछ प्लेयर्स है, फॉर एग्जाम्पल जेरी लालविंजोला जो ईस्ट बंगाल में थे, लोकल बॉय है एंड ऑल्सो ही इज ओनली 24 ईयर ओल्ड, और ज्यादा टाइम उनको नहीं मिला इस साल, ही प्लेड अ लॉट बट अगेन उनका कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन टॉक्स अभी तक नहीं हो रहा। जेरी लालविंजोला उसके ऊपर दे शुड टोटली गो। अगेन देन देयर इज अनदर इंटरेस्टिंग नेम, वो भी ईस्ट बंगाल से, सेम बॉय हॉपकिप, उनके लिए भी जा सकते हो। सेम बॉय हॉपकिप इज अ सेंटर फॉरवर्ड, एक लोकल कनेक्ट के लिए यू कैन गो फॉर दैट नेम। मैं अंकित मुखर्जी का नाम बोलता बट अगेन डिसिप्लिनरी इशू है तो आई विल नॉट नेम अगेन। सो राइट नाउ और एक प्लेयर है हु इज राइट नाउ इज अंटिल 31 मई तक उनको रजिस्टर नहीं कर पाओगे बट अगेन ही इज दैट ऑप्शन, जैकी चान सिंह। बहुत ज्यादा गेम टाइम उनको नहीं मिला बट जैकी चान आपको राइट विंग में एक ऑप्शन दे सकता है, लोकल लीडर, फैन फेवरेट्स, यू नीड प्लेयर्स लाइक दैट। सब प्लेयर सिर्फ नाम से नहीं, कुछ प्लेयर्स ऐसे भी ले जिनके साथ फैन का कनेक्ट हो, जैसे मोहन बागान के पास प्रीतम कोटाल जैसा एक मैन है, यू कैन बी दैट गाई। सो देर इज वन थिंग। और एक नोंगदोम्बान और जो मोहन बागान के रिजर्व में है, टैलेंटेड गाई, कैन प्ले इन द लेफ्ट विंग लेट मिडफील्ड पोजिशन, टेक्टिकली इज वेरी गुड, फ्लेक्सीबल, उनको ले सकते हो, ही इज वन ऑफ द चॉइसेस। सो ये सब चॉइसेस तो है। सो दिस वॉज ऑल द टैक्टिक्स एंड ऑल द नेम्स दैट आई कुड हैव अकॉम्प्लिश्ड, आई हैव टोल्ड यू गाइस। अब ले लेता हूँ कुछ फैन क्वेश्चंस। सो अगर और कुछ नाम्स आप लोगों को बोलने चाहिए, एक पहले मेरा रिव्यू भी थोड़ा सा दे देना कमेंट सेक्शन में, मेरे चॉइसेस आपको कैसे लगे, और अगर आपका कुछ एडिशन है नाम का वो भी आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो विदाउट अ डाउट। जो लोग आप देख रहे हैं यू कैन राइट इन लाइव चैट, जो बाद में देखोगे यू कैन राइट इन द लेटर। सो अगेन एफसी गोवा ट्रांसफर फ्लेक्शन, राइट नाउ आई डोंट हैव एनी एफसी गोवा न्यूज, शुड गो फॉर पाब्लो पेरेज एंड प्रिंसिपारा, क्यू बट क्यू, यू गाइस कैन गो फॉर समवन लाइक अ क्रेस्पो फ्रॉम ओडिशा एफसी, जो जिनको कॉन्ट्रैक्ट नहीं मिलने वाला, गो फॉर समवन लाइक दैट। पाब्लो पेरेज इज अ गुड प्लेयर बट क्रेस्पो, साउल क्रेस्पो इज अ बेटर प्लेयर इन दैट पोजिशन, यू गाइस कैन गो फॉर हिम इफ यू वॉन्ट। प्रिंस इबारा देखो, एल्वारो वेस्केज जब मार्केट में है एंड यू गाइस ऑलरेडी हैव विल्मर जॉर्डन, प्रिंस इबारा आप ले सकते हो बट अगेन उसका मतलब ये है you will miss out on a good player like Alvaro Vasquez agar wo market mein free hota hai, because there is not much demand in that market and you can get a very good deal. Will Northeast play attacking football under new head coach Swagat Singh? Dekho, Juan Pedro Benali is a counter attacking coach mainly. Main bar bar bolo, Juan Pedro Benali ek aise type ke coach hai jinka koi rigid philosophy nahi hai, ye cheez samjho, it's not a bad thing, it's a good thing, kyunki aise kuch coaches hai jo premeditated hote hai, Juan Fernando, Des Buckingham, Sergio Lobera, jo passing football, they believe in passing football, jo bhi opponent ko, they will play that. And again, then there is someone like a Juan Pedro Benali as well, jo opponent ko dekhte hai, unke tactics ko samajhte hai, uske baad decide karte hai ki how he will play. So opponents ke upar depend karte hai, he believes in counter attack aur Northeast ko ye bahut suit karega. They have a lot of players who are very pacey, so unka madad ho sakta hai. So Dada Mehtab sign OFC. मेहताब का टॉक्स हो रहा है, नोबडी हैज साइन मेहताब राइट नाउ, टॉक्स चल रहे हैं, ईस्ट बंगाल इज आल्सो लिंक्ड, ओडिशा इज लिंक्ड, जमशेदपुर इज लिंक्ड, बट अगेन मेहताब सिंह को अगर नॉर्थ ईस्ट ले पाती है इट विल बी अ वेरी गुड साइनिंग, बट अगेन अगर नहीं भी ले पाती है दे शुड गो फॉर समवन लाइक अ सुमित राठी, लोन डील में ले आओ मोहन बागान से, मोहन बागान के साथ अच्छा रिलेशन भी है, बाय हिम फॉर अ वेरी लेस प्राइस, कीप हिम इन द स्क्वाड, खिलाओ उनको, मोहन बागान के साथ बात कर लो, 2 साल के लिए ले आओ, उसके बाद वो मोहन बागान का चला भी जाए, यू कैन गेट 2 ईयर्स फ्रॉम अ वेरी गुड प्लेयर हु कैन नर्चर, और अगर अच्छा डील हुआ है ही विल लाइक इवन लाइक टू स्टे। सो इसको भी देखता है, एनीवेज को डिफेंस फर्स्ट अच्छा करना होगा, वाई टी मूवीज और वाई टी मूवीज, इसीलिए मैंने जो पहले 3 नाम्स में 2 नाम डिफेंडर के थे, स्लाफको दामियानोविच और मेहताब सिंह, और एक डिफेंडर का भी नाम है इस एक्सचेंज, नॉट अ डिफेंडर बट अ फुल बैक, दैट इज नन अदर साहिल पनवर। तो बाद में अगर आपने पूरा वीडियो देखा है, यू कैन नो दैट आई एम टेलिंग अ लॉट मोर टाइम्स कि नॉर्थ ईस्ट को अगर नेक्स्ट साल अच्छा करना पड़े, एज यू आर सेइंग आई टोटली अग्री विथ यू, डिफेंस अच्छा करना पड़ेगा लाइक वाईटी मूवीज, डिफेंस शुड बी गुड, डिफेंस शुड बी वेरी टैक्टिकली सॉलिड, क्योंकि जुआन पेड्रो बेनाली का डिफेंस फर्स्ट अटैक सेकंड अप्रोच होता है, सो ही विल एब्सोल्युटली लव टू हैव अ गुड डिफेंस, और उसके लिए आपको मार्केट में ज्यादा स्पेंड करने की जरूरत नहीं। मैंने जितने नाम बोले हैं एवरी वन ऑफ देम इज अ फ्री एजेंट एक्सेप्ट फॉर विक्रम प्रताप सिंह, हर एक फ्री एजेंट है, यू कैन बाय देम फॉर फ्री। शोभा ईशान पंडित है गोइंग टू मोहन बागान सुपर जायंट्स, मैं जानता हूं इसलिए मैंने विक्रम प्रताप सिंह का नाम दिया है, ईशान पंडिता इज द फर्स्ट चॉइस फॉर देम, बट अगेन ईशान पंडिता मोहन बागान में अगर जाते हैं विक्रम प्रताप सिंह शुड बी देयर टारगेट, एंड दैट इज व्हाई आई हैव पुट टू नेम्स, आई टोटली अग्री विद शांतनु, ही एक्चुअली सेड द राइट थिंग एंड आई नो ईशान पंडिता विल बी वेरी हार्ड टू गेट, बट विक्रम प्रताप सिंह को आप लोन हो, कॉन्ट्रैक्ट हो, लोन विद एन ऑप्शन टू बाय, बड़े पैसों से भी आप खरीद सकते हो अगर, that's a good money and that's a good money to spend. So by Arindam bhi to acha hai, but again Arindam acha hai, but again Arindam
वही प्रॉब्लम है अरिंदम के अलावा हु दे हैव, दे हैव अ वेरी यंग गोलकीपर। और सुब्रत पॉल को आप इसलिए नहीं खरीदोगे कि सुब्रत पॉल विल स्टार्ट एवरी डे, यू विल बाय हिम टू गेट दैट एक्सपीरियंस, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट का टीम बहुत यंग होता है, दे हैव अ लॉट ऑफ प्लेयर्स हु आर यंग हु नीड लीडरशिप। सो दैट इज, सो डॉन रविस्टा से गोवा का क्या न्यूज है सर? भाई पहले सर मत बोलो, I am like a brother to you guys, so not a problem. Sir पर मत बोलो, मैंने उतना कुछ काम नहीं किया कि आप मुझे sir पर बोलो. So I will love you to call me bro. So bro, Goa के लिए यही news है कि Goa is right now going to buy a backup left back. Ibanga Doling जा रहे हैं, so Sheridan का भी कुछ अता पता नहीं है. So right now the main news for Goa will be they will go for some लेफ्ट बैक, उसके बाद एल्वारो वेस्केस का जो रिप्लेसमेंट होगा दे विल गो फॉर दैट, और इंडियन प्लेयर्स बहुत सारे हैं उनका जो डील भी फिनिश। भाई स्ट्राइकर में इंजरी प्रॉब्लम होता है, सो दो स्ट्राइकर्स आर रिक्वायर्ड, इसीलिए मैंने एल्वारो वेस्केस, ईशान पंडिता / विक्रम प्रताप सिंह का नाम बोला, क्योंकि हर एक टीम को दो क्वालिटी स्ट्राइकर्स हर वक्त चाहिए एट प्रेजेंट। सब बड़े टीम्स के पास है, जॉर्ज पेरा डियाज, ग्रेग स्टुअर्ट, मोहन बगान के पास डिमी पेट्रोटस, जेसन कमिंग्स, इवन यू हैव केरला ब्लास्टर्स जिनके पास पिछले साल तक भी दो प्लेयर्स थे, बहुत बहुत जो टॉप टीम्स होते हैं, इवन नॉर्थ ईस्ट नीड्स दैट, नॉर्थ ईस्ट नीड्स टू प्लेयर, सो दैट्स आल्सो। भाई टाइसन सुएल आई स्क्वाड में आएगा, मुझे नहीं लगता, मोहन बगान डजंट वर्क लाइक दैट इन द लास्ट फ्यू सीजंस, परफॉर्मेंस के ऊपर डिपेंड करेगा। टाइसन को आप स्क्वाड में रख सकते हो बट ही वॉन्ट गेट टाइम, उससे अच्छा है वो डूरन कप खेले, प्ले सम मैचेस इन द कोलकाता लीग, गिव हिम सम चांसेस इन द बैकअप टूर्नामेंट्स, सो एंड ऑल्सो गिव हिम अ लोन टू आई लीग क्लब्स। टाइसन को स्पेशली, सुहेल को आप टीम में रखो बिकॉज सुहेल कैन गिव यू एन अटैकिंग ऑप्शन, बट टाइसन सच अ गुड प्लेयर, जस्ट कीप हिम बोथ, अगर सुहेल को भी पॉसिबल हो जस्ट सेंड देम टू आई लीग ऑन अ लोन, उसके बाद लोन के बाद दे विल कम बैक टू योर टीम एंड अगेन प्ले वेल। क्रिस्पो के लिए कॉम्पिटिशन हो सकता है, वी विल ऑलवेज लूज इन ट्रांसफर फाइट्स, बहुत ऑप्शन है, अगर क्रिस्पो नहीं भी मिलता है यू गाइज हैव अ लॉट ऑफ ऑप्शन। गो फॉर एडुबेदिया, सेंट्रल मिडफील्ड पोजिशन में है, वेरी गुड प्लेयर, कैन प्ले दैट सेम रोल। एडुबेदिया के लिए उतना ज्यादा फाइट भी नहीं हो रहा, नो टीम इज एक्चुअली गोइंग फॉर हिम, सरप्राइजिंग टू सी, नॉर्थ ईस्ट कैन जंप ऑन दैट अपॉर्चुनिटी एंड बाय हिम। ऑल्सो अ लॉट ऑफ प्लेयर्स, दे कैन गो फॉर समवन लाइक अ विक्टर मोंगिल, अगर सेंटर बैक को स्ट्रॉन्ग करना है और अगर स्लाफको के लिए बहुत ज्यादा कॉम्पिटिशन हो जाता है, गो फॉर विक्टर मोंगिल, एक ऐसा प्लेयर है, यू कैन गो फॉर हिम। इससे भी ज्यादा सेंट्रल मिडफील्ड में और एक प्लेयर है, ईस्ट बंगाल में पिछले साल खेल रहा था, उतना ज्यादा अच्छा नहीं खेल पाया, बट अगेन आई स्टिल बिलीव ही हैज अ गुड फुटबॉलर, लेफ्ट हिम, वो है एलेक्स लीमा, यू कैन गो फॉर एलेक्स लीमा। अगर मतलब ऐसा लगता है कि एलेक्स लीमा आपको नहीं पसंद, एंड एलेक्स लीमा कुडंट प्ले दैट रोल, यू गाइस हैव अ लॉट ऑफ चॉइस इन द सेंट्रल मिडफील्ड पोजीशन। उस बारे में इवन इफ यू लॉस टू और थ्री प्लेयर्स, यू कैन टोटली गो फॉर टू और थ्री अदर प्लेयर्स एज वेल। सो उस पोजीशन के लिए मैं ज्यादा क्या बोलू, I am not much worried about that. You can also go for someone like a young player. अगर आप young player के जाना चाहते हो, then you can go for Vivin Mohanan from Kerala Blasters. एक player जो बहुत अच्छा है. Isaac का contract finish होने वाला है. Again that position Indian player ले और defense को solidify. दो defenders खिलाओ. Lot of options are there. You will just have to take all those options. Budget कितना हो सकता है? इस बार शायद थोड़ा सा ज़्यादा budget होगा पिछले कुछ साल से. क्योंकि नॉर्थ ईस्ट आर लुकिंग टू रीबिल्ड द साइड, क्योंकि रेलीगेशन आने के बाद दे हैव बिकम सीरियस और वो रेलीगेट जरूर नहीं होना चाहेंगे, दैट्स व्हाई। और मैं बार बार बोल रहा हूँ कुछ नॉर्थ ईस्टर्न प्लेयर्स को जो आई लीग में खेलते हैं, मैं बहुत तो ज्यादा आई लीग फॉलो नहीं कर पाता, तो बट आई स्टिल नो देयर थ्री और फोर गाइज, जैसे पंजाब ने दो खरीदा है, यू कैन गो टू नेरोका, यू कैन गो टू समवन लाइक शिलोंग लाजोंग आइजवाल, वहां से कुछ प्लेयर्स खरीद के ले आओ विद स्मॉल कॉस्ट, बाई अ लॉट ऑफ लोकल प्लेयर्स, उनको खिलाओ अपार्ट फ्रॉम दिस फाइव नेम्स। भाई सीएफएल डूरन कप में मोहन बगान फुल इंडियन स्क्वाड करेगा, देवाशीष दत्त प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोला, सीएफएल टोटली अग्री, खिलाना चाहिए डूरन कप, वेरी बैड डिसीजन, हमें फर्स्ट टीम क्यों खिलाना चाहिए था, ऑल इंडिया स्क्वाड खिलाना गलत होगा बिकॉज बाकी टीम्स अपने फुल स्क्वाड से खेलेंगे एंड वी नीडेड टू विन द डूरन कप, सीजन का अच्छा स्टार्ट करना जरूरत था। आइबांगा दोलिंग को लेना चाहिए नॉर्थ ईस्ट में, हमजा टोटली अग्रीड, बट आइबांगा दोलिंग के लिए बहुत फाइनल टॉक्स चल रहे केरला का, सो अगर मैं वो नाम लिखता तो गलत होता, That would have been a clickbait, क्योंकि actual chances बहुत कम है, because देखो आइबांगा के लिए केरला जा रही है, इसलिए मैंने साहिल पनवर का नाम लिखा है। आइबांगा मैं समझ सकता हूँ, लोकल बॉय कैन बी अ वेरी गुड चॉइस, बट अगेन अगर लोकल बॉय नहीं भी मिलता, यू कैन बाई लोकल बॉयज फ्रॉम आइजवाल नॉर्थ ईस्ट एंड आइजवाल दैट इज नेरोका एंड ऑल्सो क्लासा एंड ऑल दोज गुड लोकल टीम्स। देखो लालीज वाला छांगते को भी ऐसे ही लाया गया था इन द मार्केट, बिपिन सिंह को भी वैसे ही, सो यू गाइस कैन टोटली डू दैट, बट अपार्ट फ्रॉम दैट साहिल पनवर कैन बी अ वेरी गुड चॉइस इन द लेफ्ट बैक पोजीशन। जुआन मेरा रामदास पंजाब का है, इज ऑल्सो फिट फॉर एनयूएफसी, बट जुआन मेरा को पंजाब नहीं छोड़ेगा क्योंकि पहला सीजन है, जुआन मेरा इज द मेन प्लेयर, जुआन मेरा का पहला स्टार्ट हुआ था फ्रॉम ईस्ट बंगाल, इज अ वेरी गुड प्लेयर, बट अगेन वही प्रॉब्लम है, नहीं छोड़ना चाहेगा।
भाई ईबीएफसी का क्या 5 इंडियन प्लेयर साइन किया विदाउट नंदा वैंस, वो शायद कर सकते हैं, उनका बहुत सारे प्लेयर्स चले भी जा रहे हैं टीम से, सो दे माइट साइन सम प्लेयर्स। सो नॉर्थ ईस्ट के लिए मैं यही बोलूंगा, नॉर्थ ईस्ट शुड लुक फॉर सम गुड ऑप्शंस इन द ट्रांसफर मार्केट, बहुत सारे फ्री प्लेयर्स है, बहुत सारे इंडियन प्लेयर्स है जो एक साल बाकी है उनका कॉन्ट्रैक्ट में, आप बहुत कम पैसों से खरीद सकते हो। नॉर्थ ईस्ट नीड्स टू बी सीरियस राइट नाउ, नॉर्थ ईस्ट नीड्स टू ब्रिंग द फैंस बैक, वो एनवायरमेंट 2011 से 14 तक का ले आओ। एंड गाइज जो भी हमारा वीडियो अब तक देख रहे हो, आई हैव अ रिक्वेस्ट टू यू गाइज, क्योंकि आप लोग जानते हो यू कैन बिकम अ मेंबर एंड प्लीज गाइज सब्सक्राइब कर लो थोड़ा सा, क्योंकि मैं बोल रहा हूँ बार बार, क्योंकि आप अगर सब्सक्राइब करो मुझे भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है, रोज दो बार आता हूँ जस्ट टू मेक यू गाइज नो अबाउट द न्यूज। सो इफ पॉसिबल प्लीज गाइज हेल्प अस टू ब्रिंग सम मोर न्यू सब्सक्राइबर्स, आप कर लो और आपके दोस्तों भी थोड़ा सा बोलना, ताकि इंडियन फुटबॉल का न्यूज हर घर तक जा पाए। सो आज के लिए इतना तक ही गाइज, फिर मिलूंगा कल दोपहर को विद सम ट्रांसफर न्यूज, सो अंटिल देन इट्स गुड फॉर आर्म बैंड, फिर मिलेंगे कल दोपहर को 3:30 बजे, सो अंटिल देन टाटा, एंड गाइज प्लीज डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब, एंड एज यूजुअल जय हिंद, एंड लव टू हैव यू ऑल ऑफ यू गाइज हियर, सो टाटा गाइज, फिर मिलेंगे कल।